अच्छा पूरा राउंड होगा क्या कटिंग? हाँ फिश टेप जैसा दिखता है ना। जो इसको घुमा के काटने का तो जरूरत नहीं पड़ता है ना, ऐसे ही ना गोल से ही हो जाता है। मोटा वाले ना घूम जाता होगा ना, अच्छा लगता है। हम शायद इसको साइड से लेके काटते हैं। हम इसलिए इसका ऐसा ही कटिंग रहता है क्या? हाँ, क्योंकि ये जब बाल लंबा होगा ना इसका तो सीधा लंबा होगा, सीधा लंबा होगा। हाँ फिर प्रॉब्लम नहीं होगा। हाँ हाँ हाँ। এটাতে বসো, যাও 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 যাও। अच्छा लग रहा है ना। এটা আর ছোট করে দেবো কি?